इस टाइम इधर पे धूप का मजा आता है असली। हम भी नीचे जाते हैं तो नहीं आता मजा धूप का होता, इधर लगती धूप की अहमियत पता। हाँ जी, हमटा हमटा सर ऐसा रहता है ना, बर्फ रहेगा आप लोग को गाड़ी नहीं जा पाएगा। हमटा में बर्फ है, पता नहीं वो पूछना पड़े। हम भी गए थे हमटा पास, उस टाइम तो ताज़ा ताज़ा स्नोफॉल गिरा था। अपनी सीट में आ जाइए भैया। एक टूरिज्म का ना सर, वो इकट्ठा रहता है ना, ऐसा थोड़ा थोड़ा नहीं। ये तभी स्ट्रेच बना है ना, हाफ लॉन्ग, ये देख के ही बना है। ओके, एक बार लास्ट बार गेट डाउन हो जाइए प्लीज, गेट डाउन।